यार आज जब मैं छत पर आया तो मैंने ना सबसे पहले मुर्गी को खोला जिसके साथ बच्चे थे। वो मुर्गी बाहर निकलते ही फ्रेश हो गई, उसने पर मारे और फ्रेश हो गई। बाद में मैं मुर्गे को देख, इसको तो मैंने पहले ही दाना पानी डाल दिया था, ये खा पी के फ्रेश हो गया था। तो यार जैसा कि आपको पता है कि ये रहा हमारा पहला मुर्गा। यार आप कमेंट करके बताएं कि हम कौन से न्यू बर्ड्स लेके आएँ। जितने आपके कमेंट होंगे हम उतने बर्ड्स लेके आएंगे। और हमारे इन ब्रूडर वाले चिक्स की मज़ीद अपडेट लेने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा।